طب اور صحت شفا من جانب اللہ تندرستی ہزار نعمت ہے اچھی صحت کے لیے ہمیشہ طبی طریقہ علاج اپنائیے یو کے امریکہ اور کینیڈا کے مشہور عالمی شہرت یافتہ سات پشتوں سے ماہر خاندانی معالج الحاج حکیم سید شفقت علی شاہ ماہر امراض دیری نو پیچیدہ عرصہ دراز سے آپ کی خدمت میں مصروف ہیں رابطے کے لیے ابھی کال کی 0044-7984-229845 مزید معلومات ہماری ویب سائٹ سے حاصل کیجیے www.herballights.net حکیم صاحب کی خدمات اب یو کے مختلف شہروں میں ساؤتھ ہال لندن بروز ہفتہ برمنگم اسپار بروک بروز پیر مانچسٹر منگل بدھ اور جمعرات ملنے سے پہلے اپوائنٹمنٹ ضرور بک کروائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد میں الحاج حکیم سید شفقت علی شاہ ماہر خاندانی معالج پروگرام سے تو حکمت لے کے حاضر خدمت ہوں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہمارا یہ پروگرام طبی طریقہ علاج جس کو ہم یونانی طریقہ علاج یا آیورویدک طریقہ علاج یا جڑی بوٹی طریقہ علاج سے ہم سب لوگ واقف ہیں یہ وہ طریقہ علاج ہے جو صدیوں سے نہ صرف ہم بلکہ ہمارے آبا اجداد بھی اس طریقہ سے مستفید ہو کر اپنی صحت کو آج ہم سے زیادہ بہتر رکھے ہوئے تھے لیکن جون جون ہم نے بزرگوں کے لائف سٹائل ان کے عادات اطوار جتنے بھی تھے ان کو ہم نے آہستہ آہستہ چھوڑ دیا ہے اور اب ہم بہت سی ایسی مشکلات ایسی بیماریوں میں جو ہے مبتلا ہو چکے ہیں جو اس زمانے میں ہمارے بزرگوں کو بہت کم یا نہیں ہوا کرتی تھی لیکن آج ہمارا لائف سٹائل جو ہے یہ اتنا خراب ہو چکا ہے کہ ہم جو ہے اپنی صحت کی طرف توجہ نہیں دیتے صرف اپنے آرام کی طرف توجہ دیتے ہیں نہ مرد نہ خواتین نہ بچے سب جو ہے وہ اپنے آرام کی طرف توجہ دیتے ہیں کچھ کرنا نہیں کوئی ہمت نہیں کرنی کوئی سٹرگل نہیں کرنی ہر انسان چاہتا ہے مجھے بیٹھے ہوئے ہر چیز میسر ہو جائے تھوڑا سا پیدل نہ چلیں واک نہ کریں کوئی ایکسرسائز نہ کریں اور جو فوڈ ہے وہ بھی ہمیں ریڈی مل جائے فاسٹ فوڈ اور اسی طرح جو ہے ہمارے ساری روٹین جو ہے چل رہی ہے اور یہ روٹین جو ہے یہ جو ہے ہماری صحت کے لیے اچھی نہیں ہے اسی لیے جو ہے ہمیں جو ہے بہت سے مسائل جو ہیں ہو جاتے ہیں اور جب تک ہم اپنے لائف سٹائل کو چینج نہیں کریں گے تو ہمارے مسائل کس طرح حل ہوں گے کیونکہ بیسیکلی جو کاز ہے وہ ہے ہمارا کھان پان رہن سہن یہ ہمارا جو ہے ہماری روز کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ درست نہیں ہے ہم سبزیوں کا استعمال تو بہت ہی کم کرتے ہیں اور ہر گھر میں یہی مشکل ہے کہ مائیں یہی کہتی ہیں کہ ہمارے بچے سبزیاں نہیں کھاتے تو ہم کیوں پکائیں اور ان کا یہ کہنا بھی ٹھیک ہے لیکن سبزیاں بنانے میں محنت بھی ہوتی ہے اور خواتین بھی اس سے تھوڑا پیچھے ہوتی ہیں کہ چلو چکن بنا لیا مٹن بنا دیا ایسی چیزیں بنا دیں جو آسانی سے بن جائے لیکن گرین جو سبزیاں ہیں سبز پتوں والی سبزیاں اور فروٹس یہ ہماری صحت کے لیے کیونکہ
जो चीज नेचर ने हमारे लिए बनाई है और जो जमीन से पैदा हुई है, यानी कि मट्टी से पैदा हुई है, वो अल्लाह ताला की दी हुई कुदरती नेमते हैं। वो केमिकल्स नहीं हैं, वो नेचुरल चीजें हैं। और जब हम उन चीजों को इस्तेमाल करते हैं तो हमारी बॉडी उनको जल्दी एक्सेप्ट करती है और उसके रिटर्न में हमारे बॉडी को ज्यादा एनर्जी, ज्यादा विटामिन और हमारा जो इम्यून है वो मजबूत होता है और हम बीमारियों से बचते हैं। जब हम इन चीजों को इस्तेमाल कम से कम करते हैं तो फिर आप देखें कि कितनी भी आप महंगी चीज इस्तेमाल कर लें जो नेचुरल ना हो, तो उसमें उसकी लाइफ प्रोडक्ट की बढ़ाने के लिए उसमें मुख्तलिफ केमिकल डाले होते हैं। केमिकल जो है जिस चीज में आ जाए उस प्रोडक्ट की तो लाइफ टाइम जो है उसकी एक्सपायरी बढ़ जाती है, लेकिन इंसान की जो है वो सेहत जो है उससे मुतासर होती है। इसलिए हमें चाहिए कि अपनी सेहत को बेहतर रखने के लिए अपने लाइफस्टाइल में चेंज ले आएं ताकि हम बीमारियों से बच जाएं। देखें, आज जो हमारा अनुमान है, जो हमारा टॉपिक है, वो है पाइल्स, फेस्टुला और इसके साथ साथ जो है फिशर, जिसको हाँ हेमराइड्स भी कहते हैं, और इसकी इसकी असल वजूहत जो होती है वो है हमारे हमें कॉन्स्टिपेशन। देखें, जब हमारा लाइफस्टाइल ठीक नहीं होगा, हम नेचुरल सब्जियों का, ग्रीन सब्जियों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, फाइबर का इंटेक कम होगा, तो फिर मसाइल ही मसाइल बढ़ते जाते हैं। लाइंस हमारी ओपन हो चुकी हैं। अगर आप अपने लिए या अपनी फैमिली के लिए तिब्बी नुक्ता निगाह से अगर कोई आप प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो आप प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। हमारा ये प्रोग्राम जहाँ तक हमारी आवाज़ टीवी के जरिए जा रही है जिन मुल्कों में, वहाँ तो हमारे मस्जिद नाजरीन हमारा प्रोग्राम बहुत शौक से देखते हैं, जिसकी फीडबैक हमें मिलती रहती है। इसके अलावा हमारा ये प्रोग्राम फेसबुक के जरिए भी इंडिया, पाकिस्तान, मिडल ईस्ट, कनाडा, अमेरिका वगैरह भी बहुत से हमारे मजलिस नाज़रीन हमारे साथ जुड़े हुए हैं और अपने जो है वो मैसेजेस भी भेजते रहते हैं और मशवरे जो चाहते हैं हम साथ साथ उनको भी देते रहते हैं। अगर आप भी प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं, ये जो लाइव कॉल का नंबर है ये मेरा पर्सनल नंबर है। अगर बहुत से लोग जो हमारा प्रोग्राम देखते हैं और बाज़ ख़वातीन मर्द हजरात जो ऐसी पेचीदा मेल और फीमेल प्रॉब्लम्स में होते हैं, वो नहीं चाहते ऑन एयर बात करना, तो उनके लिए ये फोन नंबर जो है मैंने दिया हुआ है, ये मेरा पर्सनल नंबर है, इसको ज़रूर सेव कर लें। बहुत से लोग जो हैं ख्वातीन जो अपने मुश्किलात होती हैं मुख्तलिफ बीमारियों की, पॉलीसिस्टिक ओवरीज की, हार्मोनल प्रॉब्लम होती हैं, फलोपियन ट्यूब्स की, बेऔलादी होती है, इनफर्टिलिटी होती है, इसी तरह मर्दों के जो मसाइल होते हैं, कमजोरी होती है, और जो कितने कितने अरसा शादी हो जाती है, और जो बेऔलादी के जो मसाइल होते हैं उनमें स्पर्म्स के मसाइल, जितने भी मसाइल होते हैं उसके हल के लिए ज़रूरी होता है कि वो पूरी हिस्ट्री ली जाए।
जैसा कि हमने आपको मालूम है, हमारा तल्लक एक ऐसे मजे सादात तिब्बी घराने से है जो सात पुश्तों से बनी इंसान की खिदमत कर रहे हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम अपने बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चलते हुए इसी तरह बनी इंसान की खिदमत करते रहें। हमने जो बुजुर्गों से देखा है कि बेशुमार उनके पास पचीदा अमराज के मरीज आया करते थे, और ख़ास तौर पर बे औलादी के मर्द और ख़वातीन के जो जितने भी मसाइल होते हैं वो आया करते थे, और अल्लाह ताला के फजल व करम से इतने इतने पचीदा और नाअमीद किस्म के बे औलादी के मसाइल भी अल्लाह ताला आसानियाँ फरमा देते थे, क्योंकि उनका तरीका और उनके तजर्बात, उनकी रिसर्च पचीदा अमराज के लिए बहुत ही ज़्यादा थी, बहुत ही उन्होंने मेहनत की। हमारा तल्लक क्योंकि सात पुश्तों से बनी इंसान, सात पुश्तों से हमारा ख़ानदानी पस मंज़र है, दोनों अतराफ से, वालदा की तरफ से और वालिद साहब की तरफ से भी, और उनकी जो रिसर्च है वो बहुत ही कारामद हमें साबित होती है, और वही चीज़ें हम जो है मरीजों को तजवीज़ करते हैं। और जो बुज़ुर्गों का तरीका था, जहाँ वो जड़ी बूटियाँ यानी हर्ब्स और अद्वियात के गाइड करते, वहाँ वो रूहानी तौर पे विर्द वगैरह भी बताते, क्योंकि दुआई में शफा अल्लाह ताला की ज़ात ने डालनी होती है, और जब अल्लाह ताला चाहता है उस दुआई में शफा आ जाती है और मरीज ठीक हो जाता है। और इसी तरह अल्लाह ताला जिसके हाथ का ज़रिया बनता है, वो भी अल्लाह की कुदरत ही वो उसको शफा याबी का ज़रिया बनाती है। आज जो हमारा ये है, जो है टॉपिक है, ये है पाइल्स हेमोराइड, और जिसको हम जो है बवासीर भी कहते हैं, और इसके साथ साथ मसाइल फेस्टूला के भी होते हैं, जिसको हम भंगंदर कहते हैं, एप्सिस होता है, और ये जो है बहुत ही पेचीदा होते हैं मसाइल के मकत के रास्ते। जो बवासीर होती है दो किस्म की होती है, ब्लड का आना और या इसको बवासीर पाइल्स खूनी कहते हैं, और जो बग़ैर खून की होती है उसको बादी बवासीर कहते हैं। जब ये बसूरी मवाद ये मकद में जमा होता है और उसकी वजह से मकद के इर्द गिर्द स्वेलिंग, सूजन होती है, खारिश होती है मकद के अंदर या बाहर मौके ये बन जाते हैं, और बाज़ औक़ात ये पखाने के साथ खून आता है, और ये सारी जो अलामात हैं, ये सारी अलामात जो हैं ये हमारी लाइफस्टाइल की वजह से होती हैं, या उन लोगों को ज़्यादा ये बवासीर की होती है जिनको दायमी कब्ज हो। दायमी कब्ज जो है, लास्ट प्रोग्राम भी मैंने ये किया था कि ये कॉन्स्टिपेशन के ऊपर, कि कॉन्स्टिपेशन जो है ये उम्मल अमराज है। अतिब्बा इसको उम्मल अमराज इसीलिए कहते हैं कि इसकी वजह से बहुत से मसाइल पैदा होते हैं, जिससे मेदे के मसाइल और इसके साथ साथ जो है गुस्सा, चिड़चिड़ापन, फिर ब्लोटिंग होती है, तखबीरी कैफियत पैदा होती है, और उसके बाद जो है कॉन्स्टिपेशन, बड़ी आंत और छोटी आंत के जो है मसाइल जो हैं वो होते हैं, मसल्स अपना सही एक्टिव नहीं होते, मसल जो है वो फुजला को
आसानी के साथ बाहर इखराज नहीं करते, और ये और अंदर जो है आंतों में जो है खुश्की पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से ये मसाइल पैदा हो जाते हैं, और मरीज जो है अजाबत के लिए स्टूल पास करने के लिए जो है वॉशरूम टॉयलेट में जाता है, लेकिन उसकी तसल्ली नहीं होती, पूरी तरह स्टूल जो है वो उसका इखराज नहीं होता। अब देखें, अल्लाह ताला ने हमें जो चीजें कुदरत ने हमें अता की हैं, वो जब हम उसको सही तरीके से, जो कुदरती तरीका है, उस तरह इस्तेमाल नहीं करेंगे तो फिर मसाइल तो पैदा होते हैं। देखें, अल्लाह ताला ने हमें गंदम जो दी है, वो अगर हम ब्राउन गंदम, आजकल की गंदम और जो पहले गंदम थी, जो 20-30 साल पहले जो गंदम थी, उसका दाना छोटा था और आज दाना बड़ा है, और ये थोड़ी जगह पर ज्यादा पैदावार होती है, और पुराना जो था, जो ताकतवर और असली सीड था, वो आजकल बहुत ही कम जो है उगाया जाता है, मासवाय उन दूर दराज पहाड़ों में, जहाँ जो है लोगों को थोड़ी बहुत समझ है, तो वो जो है इन चीजों को वो इस्तेमाल करते हैं। और उनकी आप सेहत भी देख लें कि उनकी सेहत दूसरे लोगों से बहुत ही बेहतर होती है। और जो पहले आटा जो है हाथ की चक्की का, पत्थर की चक्की का पिसा हुआ, और आज जो है ये दूसरी मशीनों से जो पीसा जाता है, वो आटा गर्म हो जाता है। जब आटा गर्म हो जाता है तो उसकी हेल्थ जो है, विटामिन्स जो है, वो एनर्जी जो है वो जाया हो जाती है, जल जाती है, और वो हमारी सेहत, हाथ का जो है पत्थर की चक्की का पिसा हुआ आटा, वो बहुत ही फायदेमंद है, और उसको आटे को छानना नहीं चाहिए, क्योंकि जो छान में हमारा भूर जो जो है बचता है, वो ही जो है फायदेमंद चीज होती है। अब देखें कि जब इंसान कोई मुश्किलात में होता है, तो फिर कहा जाता है कि जो है आप जो है आटे की भूसी इस्तेमाल करें, गंदम की भूसी इस्तेमाल करें, तो वो जो है अगर हम रेगुलर हर रोज वही चीजें खाते रहें, तो वो फिर हमें जरूरती नहीं रहती। इसी तरह जब हम जो है बहुत सी ऐसी जो सब्जियां हैं वो हम इस्तेमाल नहीं करते, खसूसी तौर पर पत्तों वाली सब्जियां जो होती हैं, जो मुख्तलिफ किस्म के साग होते हैं और पत्तों वाली सब्ज होती हैं, वो हम इस्तेमाल नहीं करते, हालांकि वो हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होती हैं। इसके अलावा जो है इसके अलावा खास तौर पे आपने देखा होगा कि हमने जो बचपन में देखा है कि हमारे घर में जो दालें पकाई जाती थीं, वो छिलके वाली दाल हुआ करती थी, ना कि छिलका साफ हुआ हुआ। आज हम जो है अपनी खुशनुमा देखने के लिए, जायके के लिए हम जो दाल इस्तेमाल करते हैं, इसका छिलका जो है साफ किया होता है मशीनों के जरिए। जैसा कि आपने देखा होगा कि जो हम चावल इस्तेमाल करते हैं, इसको भी पॉलिश किया हुआ होता है केमिकल जरिए से, खुशनुमा दिखाने के लिए। आप जब चावल को देखते हैं, कैसे देखो जी, पर वाइट है ये, लेकिन असल नहीं, असल ब्राउन राइस होता है। आप हर चीज को आप देखें ना, जो आप देखने के लिए आपको अच्छी लगती है, लेकिन असल चीज जो होती है उसका रंग जो होता है कुदरती, वही फायदेमंद होता है। इसलिए
जो अल्लाह ताला ने इन चीज़ों के ऊपर जो छिलका पैदा किया है, छिलके का क्या काम है, छिलका हमारे जिस्म में जाकर वो आंतों में बुरश का काम करता है, और बुरश जो है वो फुजला को निकालने के लिए, स्टूल को पास करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। उससे आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होती और आपका पेट जो है जब साफ हो जाता है और आप अच्छे रहते हैं, जो कि अतिबा इसलिए कहते हैं कि अगर आपका पेट रेगुलर साफ होता रहे तो आप बहुत सी बीमारियों से बचे रहते हैं, और अगर आप कब्ज़ के दायमी कब्ज़ के में मुबतला हैं तो फिर आपको आगे जो है हेमराइड्स, पाइल्स, फेस्टूला, एप्सेस, ये जो है इसके मसाइल भी हो सकते हैं, फिशर। अब इन सब चीज़ों से जब बचने के लिए जो हमने आपको एक नुक्ता बता दी है उसको आपने अपना ज़रूर, और फिर जो है पानी का इस्तेमाल जो है वो ज़रूर करना है। दूसरा जो है जो हमारा मसनून जो है इस्लामिक तरीका है कि जब आप टॉयलेट में जाते हैं और जब आप कमोड पे बैठते हैं, अव्वल तो जो हमारा पुराना तरीका था जो हमारी टांगों पर उसका के जोर पे हम बैठते थे तो स्टूल पास होने में आसानी पैदा होती, लेकिन चले अब मजबूरी हो गया है कि बहुत से लोगों को दर्दों वगैरह का होता है, कमोड सिस्टम घरों में ज़्यादा हो गया है, लेकिन उसमें भी जो हमारा मशमून इस्लामिक तरीका है कि वो जब आप बैठें, और क्योंकि हमारी एनाटॉमी जो जो है हमारी वो हमारे जिस्म की उसमें आपकी रहनुमाई होती है और उसमें आसानी होती है कि अगर आप थोड़ा नीचे की तरफ झुककर और आप लेफ्ट साइड के ऊपर जब आप ऐसे करके बैठते हैं तो उसमें भी कब्ज में जो है स्टूल पास होने में आसानी पैदा होती है। पानी जो है इसका इस्तेमाल आपने ज़्यादा करना होता है। ये हमारा मसनून तरीका है, और इसको आगे की तरफ झुक के और लेफ्ट साइड की तरफ थोड़ा सा इस तरफ आपने रखना होता है अपने बॉडी के स्ट्रक्चर को। तो ये भी आप करके देखें। जो चीज़ हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताए हुए तरीके हैं, अगर हम उन पर थोड़ा बहुत भी अमल कर लेते हैं तो हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जो ग़िज़ाएँ हैं, जो हमारा चलना फिरना है, जितने भी हमारे जो है तरीके हैं, कोशिश करनी चाहिए कि हमें उनमें बेहतरी किस तरह आ सकती है। अच्छा, इसके जो बवासीर है, पाइल्स है, हेमराइड, इसकी बड़ी वजह तो आपको समझा ही दी है कि ये मुसलसल कब्ज का रहना, या जो लोग लॉन्ग ड्राइव करते हैं और सीट पे बैठते हैं ज़्यादा देर, बैठ बैठ कर सर्दी जिन मुल्कों में होती है, अंदर हीटर चल रहा होता है और सीट जो होती है इसके अंदर स्पंज होता है, जो वो उसकी अपनी गर्मी होती है जो बैठ बैठ के मकत को और ज़्यादा गर्माइश पहुँचाती है, और वो भी जो है हमारा जो है
اسباب میں سے بہت سے اسباب میں سے ایک اسباب ہے, کیونکہ فوم جو ہوتی ہے یہ اسپنج جو ہے یہ پیٹرو کیمیکل ہے, اس کی قدرتی گرمائش ہے. جب آپ کو ہوا نہیں لگے گی اور ہوا سرکولیٹ نہیں ہوگی تو پھر آپ کو گرم ادھر محسوس ہوگی, جب گرم محسوس ہوگا تو وہاں پھر جلن ہوگی, خارش ہوگی اور پھر مسائل جو ہے پیدا ہونے کے چانس اور زیادہ بڑھ جاتے ہیں. بہت سے ایسے مریض ہم نے دیکھے ہیں جو اس قسم کے مسائل میں ہوتے ہیں, تو ان کو فوری طور پر کہا جاتا ہے کہ آپ تھوڑے دن کے لیے آپ جو ہے ریسٹ کریں اور یہ لانگ ڈرائیونگ والا کام کو آپ تھوڑا دیر روک دیں. پھر ان کو جو ہے طریقے بتائے جاتے ہیں, جب اس پہ وہ عمل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس میں آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں. غذا ہر صورت میں وہ جو ہے بہتر سے بہتر رکھیں, اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار ایسی چیزیں عطا کی ہیں کہ ان کا استعمال جو ہے بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے. لائنز اوپن ہیں, اگر آپ پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں اپنے لیے یا اپنی فیملی کے لیے تو آپ پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. ہمیں جو ہے کیا نام ہے یہ فیس بک کے میں جو ہے میسج ہے کہ وہ جو آپ شوگر کے گلاس کے بارے میں بتاتے ہیں تو تھوڑا سا آپ مجھے اس کے بارے میں بتا دیں کہ یہ گلاس کو کیسے استعمال کرنا ہوتا ہے اور اس کے فوائد کیا ہیں اور یہ کہاں سے ملے گا, اور اگر ہم پاکستان میں ہیں تو پاکستان سے کہاں سے یہ مل سکتا ہے, اور اس کے بارے میں تھوڑا بتا دیں, آپ کی بہت مہربانی ہوگی. جناب افضل صاحب, آپ جو ہے گجر خان سے جو ہے آپ نے فون کیا ہے, کیا میسج کیا ہے فیس بک کے اوپر, یہ جو ہے یہ آپ کو میں بتاتا چلا جاؤں کہ یہ ڈائبٹس گلاس ہے. ڈائبٹس گلاس یہ لکڑی کا بنا ہوا ہے, یہ اس لکڑی اس درخت کی لکڑی کو کاٹ کر گلاس کی شکل دی گئی ہے تاکہ آپ کو کچھ کرنا نہ پڑے, آپ کو یہ جڑی بوٹیاں پکانی نہ پڑے, آپ کو جڑی بوٹیوں کو چھاننا نہ پڑے. آپ صرف اس میں یہ کرنا ہے کہ اس میں آپ نے پانی فل کر دینا ہے جتنا اس میں جگہ ہے, گنجائش ہے, رات کو اس میں بھر دینا ہے اور صبح نہار منہ یہ پانی پی لینا, اور صبح جو نہار منہ جو ہے آپ اس کو جو ہے آپ فیل کریں گے وہ رات کو پی لینا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا بہت ہی نایاب قسم کی جڑی بوٹی ہے, درخت ہے, جس کے فوائد میں اللہ تعالیٰ نے اس قدر فوائد رکھے ہیں, بے شمار فوائد ہیں جو نہ صرف ڈائبٹیز شوگر کے لیے بلکہ تمام جلدی امراض کے لیے, بلڈ شوگر کو مینٹین کرنے کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے. جو بھی طریقہ علاج آپ اپنائے ہوئے اس کے ساتھ ساتھ اس کو جاری رکھیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اس کا استعمال کریں, اور یہ آپ کے شوگر کو مینٹین کرنے میں بہتری پیدا کرے گی, اور یہ بلڈ شوگر نظام انہضام ہمارا ڈائجسٹو سسٹم اس کو بہتر کرتی ہے, اور تمام قسم کے جلدی امراض, یہ کیونکہ مصفی خون ہے تو اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں. جسم سے فاضل جو چربی ہوتی ہے, جو موٹاپا ہوتا ہے, اس کو اخراج کرتی ہے, کولیسٹرول لیول کو بہتر کرتی ہے, سرکولیشن آف بلڈ کو بہتر کرتی ہے,
जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही फायदेमंद है। ये कुदरती दरख्त की लकड़ी है, उसका ग्लास बना हुआ है कि आपको कुछ काम ना करना पड़े, सिर्फ आपने पानी फिल करना है और इसको आपने रात को फिल करना है। सुबह पानी का कलर ब्राउन हो जाएगा और इसको आपने इस्तेमाल करना है, जो सुबह आप भरेंगे वो रात को। अब आपने यहाँ अगर यूरोप या यूके वगैरह में आपको चाहिए हो तो आप, मेरा ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप रब्ता कायम कर सकते हैं। अगर आपको पाकिस्तान से चाहिए हो तो आप मुझे व्हाट्सएप आप कर सकते हैं मैसेज, तो मैं आपको इस्लामाबाद में E11 मरकज में, जो जहाँ से आपको आसानी के साथ मिल सकता है, क्योरविज हर्बल वो दुकान है, वहाँ से आपको मिल जाएगा। अगर पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में आप हैं और अगर आपको चाहिए होगा तो वो आपको जो है बजरिया कुरियर आपको भेज सकते हैं। हम बात कर रहे थे कि ये बवासीर के बारे में, कि बड़ी आंत के आखिरी हिस्से मेब्रेस की वरीदों में जो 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 मवाद जमा हो जाता है और इस जिसकी वजह से ये वरीदें जो है फूल जाती हैं और गुच्छा नुमा शक्ल अख्तियार कर लेती हैं, और ये फूली हुई वरीदों का जब ये फट जाती हैं, खून का अखराज होता है, मकद में सोजिश, खारिश, दर्द, जलन की शिकायत होती है, यहाँ तक के बैठना भी मुश्किल हो जाता है। और इसमें जो है मस्से भी बन जाते हैं, और खास तौर पर जब जब कब्ज की शिकायत होती है और स्टूल जब इसका अखराज नहीं होता तो वो बहुत ही मसाइल पैदा कर देती हैं। इसके लिए इसकी जो अलामत में ये भी है, शदीद कब्ज, मकद के मुंह पर तेज जलन और खारिश, पखाने के खराज में तंगी, तकलीफ, भूख का कम हो जाना, जहनी तनाव, दिन भर बैठ कर काम करना, मोटापा, गुर्दा मसाना की पथरी, इमराज मैदा, इमराज जिगर, दायमी कब्ज, मिर्च मसाले मगजन चीजों का ज्यादा इस्तेमाल करना। हेलो हेलो, ठीक है, आपकी कॉल ड्रॉप हो गई। अगर आप प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो आप जो है, ये लाइव कॉल का नंबर है, इस पे आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। हमारी कोशिश होगी, हम अपने दरीना तजर्बात की रोशनी में आपको बेहतर से बेहतर मशवरा देने की कोशिश करेंगे। अब हम आपको बताते चले जाते हैं कि ये बवासीर का जो है, जो छोटे बच्चों को बवासीर होती है उसके लिए, और या बड़ों को भी, उनके लिए जो है अल्लाह ताला ने जैतून जो है फल, इसमें बहुत अच्छा फवाद रखे हैं, वो उम्र के हिसाब से। हेलो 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 जी, आपकी आवाज नहीं आई। अगर आप बात करना चाहते हैं तो आप जो है, जब भी आपकी कॉल मिल जाए तो आप अपने टीवी की जो है वॉइस को जो है म्यूट कर दें ताकि आपसे बात हो सके। बहुत से ऐसे लोग जो मतलब जो ऐसी पेचीदा अमराज, जो अगर ऑनलाइन बात नहीं करना चाहते तो वो जो लाइव कॉल का नंबर है, जो मेरा पर्सनल नंबर है, इसको आप जो सेव कर लें। हेलो, सर, वालेकुम सलाम जनाब, कौन सा बोल रहे हैं, किधर से? मैं यहाँ मैनचेस्टर से बोल रहा हूँ सर, शबीर।
जनाब सर मैंने ये पता करना कि आपने ये वुडन ग्लास बताया है, जी, ये मुझे आपसे कहाँ से मिल सकता है, उसकी कीमत क्या है? ये आप मुझे, प्रोग्राम 4 बजे खत्म होगा, 4 बजे के बाद टेलीफोन करेंगे तो मैं इंशाल्लाह आपको बता दूंगा। ठीक है, चल के बाद आपको फोन चल करूंगा ठीक आपको है, दोबारा। ठीक है, ये मेरा पर्सनल नंबर है, इसको आप सेव कर लें। ठीक है, अच्छा ये आपका ही नंबर है, ठीक है ठीक, सर। ओके ओके, अल्लाह हाफिज। देखें कि मैं आपको बताता हूं कि जो मैंने बताया है, जैतून का फल ये जरूर खाना चाहिए, जन्नत का फल है, इसके फायदे ही फायदे हैं। दूसरा ये कि आप जो है खाने के बाद थोड़ा सा सौंफ और गुड़, या गुड़ जो है सौंफ वाला हो, ठीक है, वो थोड़ा सा जरूर खाएं, ये आपके लिए फायदेमंद। अंजीर जो है ये अगर भोगो कर, ये 3 से 3-4 दाने, ये बहुत फायदेमंद है। ज्वार की रोटी, ज्वार एक होता है ना, जो एक होता है ज्वार, ये जो है ये बहुत ही फायदेमंद है, इससे आपको जो है कब्ज जो है इसके लिए बहुत ही फायदेमंद है। पपीता जो है ये आपके लिए, पपाया बहुत ही फायदेमंद है, इसको जरूर आप जो है खाएं। इमली के पत्तों का रस और नीम के जो है बीज, ये जो है आपके लिए बवासीर, पाइल्स, हिमराइड, फेस्टूला, इसके लिए बहुत ही फायदेमंद है। यहाँ तक के अगर ब्लीडिंग हो रही हो तो इसके इस्तेमाल से बहुत ज्यादा फायदा होता है। इमली के पत्तों का रस, नीम के बीज का अंदर से जो है मगज और मेथी दाना, ये आप भगो कर, और इसमें आपने इसबगोल साबुत वो डालें, और सौंफ, जीरा और थोड़ा सा इसमें धनिया भी डाल दें, और ये जो है बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा अगर इमली के आपको पत्ते ना मिले तो आंवले के पत्ते ले लें, आंवले का जूस ले लें, ठीक है, आंवले के पत्तों का रस ले लें, ये बहुत ही फायदेमंद है। चुलाई का साग, जो हमारे आपके जो बुजुर्ग खवातीन घरों में जरूर सीजन में चुलाई चुलाई का साग, बथुए का साग, चुकंदर, गाजर, ये बहुत ही अच्छे जो है इसके रिजल्ट होते हैं, और इसका अगर आप जूस बना सकें तो वो भी बहुत ही फायदेमंद है। चुलाई के पत्ते, बथुए के पत्ते, चुकंदर, गाजर का रस जूस, ये जो है थोड़ा सा उसमें अदरक डाल के, ये बहुत ही फायदेमंद है इन सारी सिचुएशन के लिए। इसके अलावा जो है अमरूद, गावा, ये बहुत फायदेमंद है, ये जरूर आप खाएं, और सौंफ, गुड़, नीम की गिरी, और हल्का सा उसमें जो है आप वो डाल सकते हैं आंवले का जूस, आंवले का जूस, पपीता, करेले का रस, और उसमें आप थोड़ा सा शक्कर या गुड़ मिला के, वो बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा जंजबील, अंदर जो तलख, कड़वी जो जो होते हैं,
वो शहद में मिलाकर ये बहुत ही फायदेमंद है, इसको जरूर इस्तेमाल करें। मैं आपको एक वाकया बताता चला जाऊं कि बुजुर्गों के साथ हम थे और एक जगह गए तो वहां एक मरीज था जिसको जो है पाइल्स की ब्लीडिंग हो रही थी बहुत ज्यादा। तो बुजुर्गों ने देखा कि अब इधर क्या मतलब चीज मयसर ऐसी हो जिससे इस मरीज को फौरी तौर पर फायदा हो। बुजुर्गों ने देखा कि उनके घर में कुदरती तौर पर नारियल पड़ा हुआ था। उन्होंने जब देखा तो नजर आ गया। उन्होंने कहा कि नारियल का जो है ऊपर से इसका जो होता है ना, नारियल का बाल जो होते हैं, बाल जो ऊपर लगे होते हैं वो ले लो, और उन्होंने कहा बाल उतारो। बाल उतार के उन्होंने पहले तो वो घरों में ये लकड़ी या कोयला वगैरह जलता था, उसने उन्होंने कहा कि इस जो मट्टी की एक वो कुजा सा था उसमें जो है वो जलाया, और उन्होंने कहा कि जब वो जल गया उसको वो पीस के उन्होंने 2-3 ग्राम उसको दिया, कहना दिन में 2-3 दफा जो है ये आप लो और आप देखो इसको इसके आमले के पानी के साथ। तो आप देखो कि किस कदर, हमने देख के हैरान रह गए कि किस कदर जल्दी उसका जो है वो क्या नाम है ब्लीडिंग बंद हो गई, और इतना मरीज खुश हुए कि हैरान कुन असरात इन चीजों के हैं। बुजुर्गों के तजर्बात जो है ना, ये प्रैक्टिकल नॉलेज जो है, हम देख के खुद हैरान रह गए कि वाकई ही अल्लाह ताला ने इन चीजों में बहुत ही ज्यादा शफा रखी है। दूसरा ये है बकाइन की गिरी, नीम की गिरी, अंदर से जो उसका मगज होता है, छोटी हरीड़, ये जो है इसका पाउडर बना के, और ये बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा जो है, जो मैं आपको बताता चला जाऊं कि कुल्फा का साग होता है जो ओमेगा 3 इसमें होता है, और आयरन पोटाशियम, ये बहुत ही फायदेमंद है। अकरकरा के फूल मुंह में चुबाने से इससे बहुत ज्यादा फायदा होता है और बहुत ही ये फायदेमंद है। इससे न सिर्फ बवासीर बल्कि पुराने से पुराना सर दर्द माइग्रेन भी ठीक हो जाता है। धनिया, सब्ज धनिया का जो है ये रस, मिश्री ये मिलाकर, और बहुत ही फायदेमंद है, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और ये बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा जो है सना लीव, सना जो होती है ये बहुत ही फायदेमंद है, ना सिर्फ बवासीर के लिए बल्कि ये बहुत फायदेमंद है उसमें कॉन्स्टिपेशन के लिए, मैदे के अमराज के लिए, पट्ठों और अस्साब को थकावट दूर करने के लिए। सना के इस्तेमाल से पेट में हल्की सी खराश हो सकती है, इसके लिए अतिबा एक तो ये एहतियात बताते हैं कि इसके पत्तों की डंठलियां जो है ना वो अलग कर लेनी, दूसरा इसमें जो है आप थोड़ा सौंफ जो है और थोड़ा सा जीरा जरूर मिला के करें, और ये फिर आपके जो है कासुर रहा होगी और इससे इसकी असलाह हो जाएगी। देखें कोई चीज भी इस्तेमाल करते हैं जब, तो उसके जो है अतिब्बा को मालूम होता है कि इसकी कैसे असलाह करनी है और किस तरह इसका फायदा
हासिल किया जा सके। सना मक्की जो कि हजाज का एक खुद रो नबातात पौधा है जिसकी उम्दा तरीन किस्म मक्का में पाई जाती है, पेट से सफरा को अखराज करती है, सदा को निकालती है, दिल को तकवीत देती है, पट्ठों और अजलात को ताकत देती है, थकावट दूर करती है, बालों को गिरने से रोकती है, सेहतमंद बनाती है और जिस्मानी दर्दों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसके इस्तेमाल की बेहतरीन सूरत इसको जो है आप पाउडर की शक्ल में भी कर सकते हैं और जुशांदे की शक्ल, इसको इसके जुशांदा में गुले बनफशा और मनक्का और सना मक्की ये मिलाकर इस्तेमाल किया जाए तो ये बहुत ही फायदेमंद है। हेलो हेलो हेलो, आपकी जो है आवाज हमें सही तरह नहीं आई, आपने टीवी का आवाज जो है म्यूट नहीं किया, जब भी आपकी कॉल मिल जाए टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दिया करें, क्योंकि बेशुमार कॉलर होते हैं जो इंतजार कर रहे होते हैं और ताकि वक्त जाया ना हो। अगर आप बात करना चाहते हैं तो दोबारा कॉल कर सकते हैं, लाइव कॉल का नंबर जो है स्क्रीन पे आ रहा है, ये मेरा पर्सनल नंबर है। अगर आपको इस बात करने में मुश्किल होती है तो आप बाद में भी बात कर सकते हैं, ये मेरा नंबर नोट कर लें। व्हाट्सएप के ऊपर भी है, फेसबुक पे ऊपर है, और इसके अलावा हम जब भी ये प्रोग्राम जो है हम ये प्रोग्राम हम दोबारा इसको जो है यूट्यूब पे जो हमारा ये साथी आपका जो है लोड हो जाएगा और वो भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको मुश्किल आपको इसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, बोले आप अपने अपने टीवी का वॉल्यूम म्यूट करें। सर ये व्हाट्सएप आपका चलता है डॉक्टर साहब? हाँ जी हाँ जी, व्हाट्सएप पे आपकी बात व्हाट्सएप पे ही हो रही है ना। अच्छा ठीक है सर, इसी पे वो अपने अपने दवाई वगैरह पूछनी है सर। ठीक है, आप जो है ना ये मुझे जो है ना आप पे अभी 10-15 मिनट तक प्रोग्राम खत्म हो जाएगा तो बाद में कर लेना, ठीक है जी। ठीक, सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, ओके। वालेकुम सलाम जी, आप अपने अपने टीवी का वॉल्यूम म्यूट करें। और इसको जो है आप सुना ना सिर्फ मुसल्ले यानी कब्ज कुशाई के लिए फायदेमंद है बल्कि ये जल्दी अमराज फोड़ा फिंसी खारिश जिस्म पर पुराने दागों के लिए भी बेहतरीन शाफी इलाज है। सुना के इस्तेमाल से जिस्म में गलीज मादे बाहर निकल जाते हैं, इस तरह गजालतों के अखराज से जिस्म में तंदुरुस्ती का अमल शुरू हो जाता है। इब्ने सीना ने इन अमराज कल्ब में भी काम आने वाली अद्विया में सरफरिस्त करार दिया है। जोड़ों के दर्द को दूर करती है, दिमाग में वसवसों को निकालती है, यानी जिन लोगों को डिप्रेशन वगैरह होती है उनके लिए भी ये बहुत ही फायदेमंद है। यहाँ तक कि अतिबा इसको जो है मिर्गी एपिलेप्सी में भी मुफीद करार दिया है। इसके इस्तेमाल से कमर में दर्द, बवासीर, जोड़ों का दर्द, खारिश, एक्जिमा ये इसके लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसका इसको सिरका जामुन फ्रूट के साथ पकाकर जल्दी अमराज में इसको अगर सर में आपके डेंड्रफ हो, खुश्की हो, एक्जिमा हो, सोरायसिस हो तो इसको सिकरी बफा एक्जिमा के पर अगर लगाया जाए जामुन के सिरका में मिलाकर इसके पाउडर को तो ये बहुत ही फायदेमंद है। सना मक्की के पत्ते सब्ज और फूल जर्द होते हैं, इसे अद्विया मोहसिला कहा जाता है। सदावी सफरावी
बलगमी मादों को जिस्म अखराज करती है। दमा में भी बलगम को जो है निकालती है। दर्द शिकीका एकुनसा गेंठिया वगैरह में भी ये फायदा मंद है। तो इसको जो है आप जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद पौधा है। ये जड़ी बूटी है, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तिर्मिज़ी में जो इब्ने माजा में रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सना का इस्तेमाल कब्ज और जुमला अमराज मैदा के लिए फायदेमंद है। ये उम्मल अमराज 70 बीमारियों से महफूज रखता है। मलयन के तौर पर इस्तेमाल के लिए 3 ग्राम और मुसल के तौर पर, अगर आपने मलयन उसको कहते हैं आसानी के साथ जो है वो आपका जो स्टूल पास हो जाए। मुसल उसको कहा जाता है जो इसमें डायसेंट्री के साथ उसकी 5 ग्राम है। खून के अंदर पैदा होने वाला गंदा मवाद बलगम सफरा और सुदा बजरिया एसाल ये जो है पेचिश के जरिए ये निकाल देती है। इसका एक शरबत आपको बताता हूँ, बहुत ही फायदेमंद। सना मक्खी 50 ग्राम, गुलाब के फूल, ईरानी गुलाब देसी ये जो है आपका 30 ग्राम, ये है आपने मगज अमल तास ये 25 ग्राम। इसका शरबत आप बना लें और शहद के साथ। ये दायमी कब्ज़, जिस्म में फासिद मादों का अखराज, बुखार, तकबीरी कैफियत, सांस की तंगी, जिस्मानी कमजोरी, यूरिक एसिड की वजह से जोड़ों में दर्द, पाँव में सूजन, टांगे जो है बवासीर, मोटापा, इन सब के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा आपको एक और बता देता हूँ, क्योंकि मुख्तलिफ लोगों को जो चीज़ आसानी के साथ बनाने में हो वो चीज़ें आप बना सकते हैं। आपने लेनी है क्या नाम है सना के पत्ते और इसकी अगर फलियां मिल जाएं तो वो बहुत ही फायदेमंद हैं। और इसमें देसी गुलाब के पत्तियां और आलू बुखारा, अमल ताज का मगर और सौंफ ये जो है बेहतरीन जो है इसके लिए आपके लिए ये फायदेमंद है। इसको पानी में पकाकर और इसको शहद मिलाकर ये आप बना लें। और अगर आपको मेहते में कोई मसाइल है तो उसके लिए आपने इसको जो है इसमें जंजबील और मिला लें। इसके साथ गैस, अफारा, सीने की जलन, कब्ज, तुर्श और के जो है मैदे की तेजाबियत के लिए, आंतों में दर्द, पुरानी बदहजमी, भूख की कमी दूर करता है, जिस्म के फालतू चर्बी को ख़त्म, मोटापे को दूर करता है, मैदा की रतूबत जो है गलीज रतूबत है उसके अखराज करता है। ये बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा जो है बहुत सी जो है ये बालों से लेकर पाँव के नाखून का जुमला अमराज की हफाजत करती है। जोहरे इसके लिए जो है जोहरे सना मक्खी, जोहरे आमला, जोहरे पदीना, जोहरे कलवंजी, जोहरे जैतून ये बराबर मकदार में इस्तेमाल करें। ये बहुत ही फायदेमंद है। बहुत सी ऐसी अल्लाह ताला ने चीज़ें हमें अता की हैं, अगर हम इन चीज़ों को हम इस्तेमाल करें तो यकीनी तौर पर ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होती हैं। इनमें जो है बवासीर किसी किस्म की भी हो, जो है चाहे वो बादी है,
चाहे वो जो है चाहे वो कब्ज की वजह से है, फिशर है और बधंदर है और कोई भी मसाइल एप्सिस है, ये बहुत फायदेमंद। मैं आपको बता देता हूँ इसका एक और, मैं नुस्खा बताता हूँ। सना मक्की, अमलतास, असर रसूब, बादियान, बाऊ खंबा, गुले सुर्ख ईरानी, रेवन चिंदी चीनी, बाओ बड़िंग और पोस्ट हलीला, ये जो है एक खुश जायका इसमें शहद डाल के बना लें, ये बच्चों बड़ों सबके लिए बहुत ही फायदेमंद। हेलो हेलो, हेलो, वालेकुम वालेकुम सलाम जनाब, कौन साहब बोल रहे हैं, किधर से साहब से बात करनी थी। जी? आप कौन साहब बोल रहे हैं, किधर से जी? फरमाए फरमाए, जल्दी करें, टाइम बहुत कम है, आप जल्दी बोले। ठीक है, मैं आपको ये बता रहा हूँ, इसको नोट कर लें और ये बनाएं और इस्तेमाल करें और अल्लाह ताला अपना फजल कर्म करने वाला है। आपने लेना है सना मक्की, अमलतास, असल रसूब, बादियान, बाऊ खंबा, गुले सुर्ख ईरानी, रेवन चीनी, बाओ बड़िंग, पोस्ट हलेला, ये नबातात करके इसमें शायद जो है आपने डालना है बेरी का शायद, इसका शरबत बना लें। अगर आपको शुगर वगैरह नहीं है तो वो आप बगैर शायद के, शुगर है शुगर नहीं है तो शायद डाल के ये बनाए, ये आपको ना सिर्फ बच्चों को बड़ों को ये सबके लिए फायदेमंद है। ये पेट का दर्द, आंतों का तशन्नद, मरोड़, कब्ज, बदहजमी, उफारा, दर, कुलंज, मरोड़, पेट का दर्द, ये सब के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसको जरूर आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला ये बहुत फायदेमंद है। इसके अलावा जो और बहुत सी चीजें हैं, ये सारी चीजें हर एक का सिचुएशन मुख्तलिफ होती है, हर एक की हिस्ट्री मुख्तलिफ होती है, उस हिस्ट्री के मुताबिक जब आप इस्तेमाल करेंगे तो यकीनी तौर पर आपको फायदा होगा। एक जैसा किसी की नहीं होती हिस्ट्री, और हर एक का, किसी को शुगर होती है, किसी को ब्लड प्रेशर होता है, किसी को और कोई मसाइल, गुर्दों के अमराज होते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल होता है, बेशुमार मसाइल होते हैं, और उन सब को मद्देनजर रखते हुए ये मेरा पर्सनल नंबर है, इसको नोट कर लें, ये जो लाइफ कॉल का नंबर है, बाद में भी आपको जरूरत हो, जो लोग कॉल करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। हेलो, आप जो है वक्त खत्म हो गया है, आप प्रोग्राम के बाद जो है कॉल करें, बेशुमार कॉलें जो है क्यू में है, मैं नहीं ले सका, माजत खा हूं। आप जो है इस नंबर को नोट कर लें, ये मेरा पर्सनल नंबर है। अब ठीक है जी? हाँ जी, ये अब जो है आप जो है बाद में कर लें इसी नंबर पे, ये मेरा पर्सनल नंबर है, तो इंशाल्लाह ताला आपको गाइड करेंगे। और हमारी दुआ है अल्लाह ताला तमाम मरीजों को शफाए कामला आजला अता फरमाए और हमें तौफीक अता फरमाए, जिस तरह हमारे बुजुर्गों ने बनी इंसान की खिदमत की है, उनके नक्शे कदम पर चलते हुए हम इसी तरह बनी इंसान की खिदमत करते रहें। आप हमारे लिए दुआ करें, हम आपके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट जुमे को दोबारा इसी वक्त हाजिर होने की कोशिश करेंगे, तब तक के लिए इजाजत, फी अमान। तिब और सेहत, शिफा मिन जानिब अल्लाह। तंदुरुस्ती हजार नेमत है, अच्छी सेहत के लिए हमेशा तिब्बी तरीका इलाज अपनाइए। यूके, अमेरिका और कनाडा के मशहूर आलमी शोहरत याफ्ता, सात पुश्तों से माहिर खानदानी मालिज अलहाज हकीम सैयद शफकत अली शाह, माहिर इमराज देरी नौ पेचीदा,
عرصہ دراز سے آپ کی خدمت میں مصروف ہیں، رابطے کے لیے ابھی کال کی 0044-7984-229845۔ مزید معلومات ہماری ویب سائٹ سے حاصل کیجیے www.herballights.net۔ حکیم صاحب کی خدمات اب یو کے مختلف شہروں میں، ساؤتھ ہال لندن بروز ہفتہ، برمنگم اسپاربرک بروز پیر، مانچسٹر منگل بدھ اور جمعرات۔ ملنے سے پہلے اپوائنٹمنٹ ضرور بک کروائیں۔ طب اور صحت، شفا من جانب اللہ۔ تندرستی ہزار نعمت ہے، اچھی صحت کے لیے ہمیشہ طبی طریقہ علاج اپنائیے۔ یو کے، امریکہ اور کینیڈا کے مشہور عالمی شہرت یافتہ، سات پشتوں سے ماہر خاندانی معالج الحاج حکیم سید شفقت علی شاہ، ماہر امراض دیری نو پیچیدہ، عرصہ دراز سے آپ کی خدمت میں مصروف ہیں۔ رابطے کے لیے ابھی کال کی 0044-7984-229845۔ مزید معلومات ہماری ویب سائٹ سے حاصل کیجیے www.herballights.net۔ حکیم صاحب کی خدمات اب یو کے مختلف شہروں میں، ساؤتھ ہال لندن بروز ہفتہ، برمنگم اسپاربرک بروز پیر، مانچسٹر منگل بدھ اور جمعرات۔ ملنے سے پہلے اپوائنٹمنٹ ضرور بک کروائیں۔ طب اور صحت، شفا من جانب اللہ۔ تندرستی ہزار نعمت ہے، اچھی صحت کے لیے ہمیشہ طبی طریقہ علاج اپنائیے۔ یو کے، امریکہ اور کینیڈا کے مشہور عالمی شہرت یافتہ، سات پشتوں سے ماہر خاندانی معالج الحاج حکیم سید شفقت علی شاہ، ماہر امراض دیری نو پیچیدہ، عرصہ دراز سے آپ کی خدمت میں مصروف ہیں۔ رابطے کے لیے ابھی کال کی 0044-7984-229845۔ مزید معلومات ہماری ویب سائٹ سے حاصل کیجیے www.herballights.net۔ حکیم صاحب کی خدمات اب یو کے مختلف شہروں میں، ساؤتھ ہال لندن بروز ہفتہ، برمنگم اسپاربرک بروز پیر، مانچسٹر منگل بدھ اور جمعرات۔ ملنے سے پہلے اپوائنٹمنٹ ضرور بک کروائیں۔